So friends, this is a grade 6 baldness with very less donor area. So we have planned this case in 2 stages. First stages we have done 8 months ago. In that we could harvest on the for hairline. And after that we have advised him to do proper GFC, PRP, medications, lifestyles and the diet. और मनोहर जी ने वो फॉलो भी अच्छे से किया, वेरी स्ट्रिक्टली ही फॉलो। नहीं, आपने अच्छे से फॉलो किया, PRP, मेडिसिन्स और डाइट और ये सब अच्छे से फॉलो किया आपने। उसी की वजह से हम नेक्स्ट स्टेज हम निकाल पाए आपका, अदरवाइज नहीं कर पाते इसको। सो कल हमने आपके सारे स्कैल्प के हेयर पीछे से जो निकाल सकते थे वो सब निकाले और आज बियर्ड्स निकाले आपने। सो यू कैन सी एवरेजली ऑलमोस्ट 90% area we covered yesterday, and only this lower crown portion is remaining. So we are going to implant with the beard graft, and wherever the gaps are there, we'll put this beard graft in between those gaps. तो जितना गैप है वो भी आपका फिल हो जाएगा और एक एवरेज डेंसिटी आपको अच्छा मिल जाएगा। तो पहले गंजापन दिखता था, पूरा सिर पूरा ही बाल ही नहीं थे, यहाँ से एक भी बाल नहीं था। खत्म के बाद दर्शन से ही सब सफल हुआ। हाँ, पहले तो काफ़ी निर्वस हो चुका था पहले। हाँ, कई हॉस्पिटल में 2021 से 2001 से सर में इलाज करवा रहा था, इधर उधर जाओ। हाँ, 2 बार वो ट्रांसप्लांट के लिए इंदौर में भी आया था, तो मेरी मेडिकल जांच वगैरह में हो चुकी थी। हाँ, और एंड टाइम पे फिर उन्होंने मना करी कि सर नहीं हो पाया। नहीं हो पाया। फिर एक मेरा फ्रेंड था जिसने दिल्ली में भी ट्रांसप्लांट कराया। हाँ, वो डॉक्टर साहब से भी मैंने वीडियो कॉल से बात की। हाँ, उन्होंने भी मना किया कि सर नहीं हो पाएगा। हाँ, 2001 से सर में इलाज ले रहा, करीबन 3-4 लाख रुपए खर्च कर चुका हूँ। कर चुके थे आपके बालों के प्रति? जी सर। ओहो, वो सब दूर से मैं निर्वस हो चुका था। वो आपका जो एड मिला था सब मुझे, जी, तो फेसबुक पे मैंने देखा कि मर्म क्लिनिक, तो मैं ऑफिशियल वर्क से आया था यहाँ इंदौर जी, तो वो क्लिनिक पे आया था, तो आपसे मिला तो आपने देखा, बोले कि मैं प्रयास करूँगा और आपकी जो केप मैं निकालने की पूरी गारंटी देता हूँ। तो मैं सर 2001 से आज तक भी, और पहले एक बार ट्रांसप्लांट हुआ अपने, तो कुछ एरिया कवर हुआ था, उसके बाद पीछे भी गंजा था, तब भी मैं केप लगाता था और आज भी लाया था। और आज मुझे लग रहा है कि आज आखिरी बार भी केप पहन हुआ है। यस, मेरे को याद है अच्छे से, आप जब 8 महीने पहले आए थे। जी सर। तो आप केप लगा के आए थे और बिल्कुल केप आज भी मैं केप लेके आया था और मैंने उसको बैग में रख दिए। सर आपके जो मार्गदर्शन से, आपने जो गाइडेंस दिया था, आपने जो दवाई और PRP और फूड के लिए बोला था, तो मैंने उसका फॉलो किया। यहाँ का स्टाफ भी बहुत फैमिली जैसा है सर, सपोर्ट करता है और पॉजिटिवली थिंकिंग एक तरह से रखते हैं और पेशेंट को मतलब पॉजिटिवली और सपोर्ट करते सर। बराबर है। और सर आपका मैं बहुत दिल से थैंक यू करता हूँ सर। आप लेकिन फॉलो अच्छा किया आपने, हमने जो बताया वो आपने फॉलो पूरा किया। जी जी, बहुत अच्छा है। फॉलो करने का नतीजा ये कि हम आज कर पाए, अदरवाइज नहीं कर पाते। तो बढ़िया है, होप फॉर द गुड रिजल्ट। आपका रिजल्ट भी अच्छे आएगा और आपको इस कैप से मुक्ति मिल जाएगी। तो जैसे कि पुलिस डिपार्टमेंट में आपको कैप लगाना होती है, तो मामूल के बाद को लगाने की जरूरत नहीं रहेगी। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। इसी तरह से डाइट आप अच्छे से फॉलो करें, नींद अच्छी से लें, खुश रहें और मस्त रहें, ठीक है ना? थैंक यू सर। So this is a case of grade 6 baldness, and the patient is having very less donor area and very thin donor area, and almost 95% are the gray hairs. All are gray hairs. So yesterday we planted almost 3,500 to 4,000 grafts on the back of the scalp, and today we are harvesting from the beard. Beard is also all gray hairs and very thin hairs. So it's very difficult and challenging case to do it, but yes, we accepted it and we are doing. So hope for the best result, and
We are expecting around 1200 to 1500 grafts on the beard. Let's see how much we can harvest today. So around 600 grafts we have harvested so far. Now from another side we will harvest 700-800 grafts from this side. How far the good results? By looking, it looks like it's a painful procedure, but doesn't at all. बिल्कुल भी पेनफुल नहीं है. आप इजीली यू कैन टॉक टू द पेशेंट. कैसे आप ठीक हैं? कोई पेन तो नहीं ना? कंफर्टेबल ना? बस बढ़िया है. आधा घंटे का काम और बचा है, फिनिश हो जाएगा. So you can see there is no pain at all. Comfortable, and the grafts are also good, except all are gray hair, but grafts are good. सो सर जैसे लाइक ट्रांसप्लांट के बाद अगर ग्रे हेयर को ये ब्लैक करना चाहे तो ये कर सकते हैं या कर सकते हैं दाएं से. वैसे हमारे बॉलीवुड एक्टर अनिल कपूर जी भी करते हैं, तो ये भी कर सकते हैं. Guys, no need to worry if you have grey hairs or white hairs in your donor area. After hair transplant, you can dye your grey hairs and make it natural black hairs and enhance your look. In this case, he went to so many clinics for his hair transplant, but everybody says no, it is not possible at your age and in this condition. But we accepted it and we did it. We planned in 2 stages. First hair transplant for the hairline, we did it 6 to 8 months back, and we have given them, we put him on medication, PRP, good food, lifestyle. So after that, grafts has been improved a lot. So you would be able to harvest 4,000 grafts. It's good, they will be happy. Plantation is start and we are filling the gap of crown area from the beard graft. मनोज सर ठीक है आप? हाँ, कंफर्टेबल हैं? कंफर्टेबल. मनोज सर आपका ये जैसे कि सेकंड सर्जरी है और लोगों के मन में बहुत डर होता है कि हेयर ट्रांसप्लांट करवाते वक्त बहुत दर्द होता है, ऐसा कुछ होता है? तो फर्स्ट बार मुझे भी ऐसा लगा था, लोगों ने भय भर दिया था कि बहुत हार्ड है और बहुत दर्द और कुछ रिएक्शन वगैरह हो सकता है, बाकी मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा. बहुत ही कंफर्टेबल है और सर ने बहुत ही अच्छे से उनको इलाज किया और इस लेवल तक लाए. और काफ़ी लोग ये भी सोचते हैं कि हेयर ट्रांसप्लांट कराने के बाद सर कमज़ोर हो जाता है, बॉडी में वीकनेस आ जाती है. आपके साथ नहीं हुआ? ऐसा कुछ नहीं. मैं तो क्या है पुलिस डिपार्टमेंट में हूँ और कंटिन्यू ड्यूटी भी करता हूँ जी. उसके बाद मुझे कोई इफेक्ट नहीं लगा सर और एकदम कंफर्टेबल में ड्यूटी भी करता हूँ और किसी प्रकार की कोई सर में दर्द या कुछ नहीं हुआ सर. और काफ़ी लोग ये भी सोचते हैं कि हेयर ट्रांसप्लांट कराने के बाद जो ट्रांसप्लांटेड हेयर्स होते हैं उनकी ग्रोथ वैसे नहीं होती है, तो ऐसा कुछ आपने नोटिस किया? सर सर ने जैसे ही इलाज दिया उस सर ने बताया था कि कंटिन्यू PRP पहली बार जब ट्रांसप्लांट हुआ था तो बहुत कम मेरे वो ग्राफ्ट निकले थे, तो सर ने ट्रीटमेंट दिया और उसी के अनुसार सर मैंने फूड वगैरह लिया और सर ने कंटिन्यू PRP वगैरह और उनके जो विश्व स्तरीय उनका अनुभव सर थे वो बहुत मेरे काम आया सर. तो मतलब जो आपके ट्रांसप्लांटेड हेयर्स है वो पहले से और अच्छे से ग्रो कर रहे हैं? बट हाँ, पहले से बहुत ज़्यादा ग्रो करा और मुझे भी नहीं लग रहा था. बाकी जब आज आए तो सर और हम लोग सभी आश्चर्यचकित हो गए कि इतने मतलब अंदर इतने ग्राफ्ट्स निकलेंगे. ओके, ओवरऑल आप खुश तो हैं? फाइनली आपका अपना पूरा हुआ? बहुत खुश हूँ सर. ओके, थैंक यू सर. Finally, implantation is complete. We have filled all the crown area and 2 hours before we took graft from the beard and he is very comfortable and enjoying his breakfast. काफ़ी सारे लोगों के मन में मोहन सर डाउट होता है कि बियर्ड से ग्राफ्ट लेते हैं तो उसके बाद कुछ खा नहीं सकते, बहुत दर्द होता है, ऐसा कुछ हो रहा है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं सर. अभी मैं बिस्किट खा रहा हूँ, कुछ नहीं, कंफर्टेबल लग रहा है.
This is the only assumption. It's a safe and secure process, and after hair transplant, you can eat what you want to eat. Bhuvan sir comes from Khargon and it's 125 km far from Indore, and after hair transplant he will drive from himself and he is fit and comfortable. And this is a rumors, after hair transplant you feel weakness and you lose your strength. आपको कोई डर ऐसा नहीं लग रहा? नहीं नहीं, बिल्कुल वैसा कैसा लग रहा, कोई चेंजेस नहीं, कोई पेन नहीं है। ठीक है, थैंक यू सो मच सर। ठीक है, थैंक यू।